Hello dear students, welcome to the class today. Children, as you know, we are carrying on with the last chapter in history and last chapter of your syllabus. We have completed the political science syllabus for your annual examinations. We have completed the geography syllabus. Now we are carrying on with history. 18th century political formation. Got it? So 18th century political formation, when we are talking about, we will be discussing about the major things, major issues that are related to the downfall of the Mughal Empire. Humne already iske bare mein discuss kar liya hai. Last class mein we were talking about the emergence of Awadh. Theek hai? And Awadh mein we have understood about Burhan-ul-Mulk Saadat Khan. Lot of things we discussed about Saadat Khan. He was the Subedar of Awadh. 1722 mein he was appointed. Inhone he founded a state. He wanted to emerge out of the breakup of Mughal Empire. Mughal Empire se inhone apne aap ko alag kar diya tha. And Awadh was a very prosperous region because it was lying in the Ganga plains, Ganga alluvial plains. Agricultural land was very fertile, and it was the main trade route between North India and Bengal. North India or Bengal ke beech mein jitna bhi trade ho raha tha, it happened from here only. And Burhan-ul-Mulk, he had combined offices of sab cheeze inke haath mein thi, subedari, diwani, faujdari, everything he was looking after. He was responsible for political, financial and military, all the military system, jitna bhi system tha, all the system was being very well looked after by him. He was he tried to decrease Mughal influence and Mughal interference. Awadh region mein he did not want. He was actually, he was looking after Awadh in a very proper manner. To inko lagta tha ki agar ab koi bar bar bolne ke liye aata hai, to that would be a direct interference in his working style. Jo inka kaam karne ka tarika hai, usme ek interference ho jayegi. All the military affairs of the province of Awadh was being looked after by him. And Jagirdars, inhone kya kiya na, ki he reduced the size of the Jagirs. Jo Jagirdars the, un jagah pe Jagirdars ko wahan pe hata ke, he appointed his own trusted people. The people who can work hand in hand with him. Rather than going and complaining to the Mughals, chugli karne wale log inko bilkul pasand nahi the. And he seized lot of Rajput people were there. Because what happens is, ki kal jo humne map dekha, the map that we have seen, Awadh is very close to Rajasthan. So the Rajputs have established themselves in a very proper manner. So he captured many of the Rajput zamindaris. Agriculturally fertile lands of the Afghans were there. Ruhelkhand is a place near, in and around Delhi. Us jagah pe Afghans have captured, and Afghans ka kabza tha. Afghans were ruling over that place. Wo bhi inhone apne haath mein le liya. He took it in his own hands. And the finance. Actually, Awadh was a very financially very forward place. Awadh, the state that was there, financially it was very sound. So, inhone kya kiya ki all the local bankers and mahajans who were there, who were giving the money, whenever people needed money, to unko dete the. So, inhone kya kiya, the collecting tax was given to highest bidders. अब समझो, टैक्स कलेक्ट करना है. सम पीपल हैड कम हु हैड सेड कि हम आपको टैक्स कलेक्ट करके लाके देंगे.
सो ही सेड कि जो मुझे सबसे ज्यादा टैक्स कलेक्ट करके लाके देगा उसी को आई विल गिव द रिस्पॉन्सिबिलिटी। टैक्स कलेक्ट करके लाके दे रहे हो तो ज्यादा से ज्यादा पैसा दो। दीज पीपल, ठीक है, दीज वेर द रेवेन्यू फार्मर्स। तो उन्होंने कहा कि फिक्स सम ऑफ मनी, समबडी सेड कि आई गिव 10,000, समबडी सेड 15, 20। तो इस तरह से क्या होता था ना, देयर वॉज बोली लगती थी, टैक्स कलेक्टर्स टैक्स कलेक्टर्स टैक्स कलेक्टर्स। सो टैक्स कलेक्टर्स, हाँ आई गिव 10,000, ओके ओके 10,001, 10,002, नो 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 आई गिव 12,000, ठीक है, ईयरली। उस समय का 300 ईयर्स बैक, उस समय का आप समझ रहे हो, इस समय करोड़ों में दैट अमाउंट इज। तो जो सबसे ज्यादा टैक्स लेगा, तो इनको उन्होंने क्या किया, दे वे अपॉइंटेड एज रेवेन्यू फार्मर्स। इनको क्या कहा गया, रेवेन्यू फार्मर्स, जिनका नाम था इजारदार्स, ठीक है, इजारदार्स और इजरादार्स ये आप कह सकते हैं। तो उन्होंने कहा लोकल बैंकर्स ये भी गारंटीड द पेमेंट ऑफ दिस कॉन्ट्रैक्टेड अमाउंट टू द स्टेट, कि हम भी आपको जो है एक फिक्स्ड अमाउंट ला के देंगे। अब रेवेन्यू फार्मर्स वेर देयर ना, उनको इन्होंने कहा जस्ट गो एंड डू द असेसमेंट, किस लैंड से कितना पैसा मिलेगा, हाउ मच टैक्सेस वी विल बी गेटिंग फ्रॉम व्हाट लैंड। सो रेवेन्यू फार्मर्स, और यू कैन से इजरादार्स, गॉट इट, इजरादार्स, दे वेयर गिवन भाई। सादत खान को क्या चीज से मतलब है, सादत खान वॉज जस्ट कंसर्न विद द मनी, ज्यादा से ज्यादा पैसा ला के दो, कैसे ला रहे हो, क्या कर रहे हो, ही वॉज नॉट कंसर्न। तो रेवेन्यू फार्मर्स वेयर गिवन फ्रीडम, ठीक है, वेयर गिवन फ्रीडम इन द असेसमेंट असेसमेंट एंड कलेक्शन ऑफ टैक्सेस, कि जाओ आराम से टैक्सेस कलेक्ट करके लाओ एंड गिव इट टू मी, मोर एंड मोर मनी। सादत खान रिक्वायर्ड मोर एंड मोर मनी। अब क्या हुआ, न्यू ग्रुप्स विच वेयर वेरी मच इन्वॉल्व इन द कलेक्शन ऑफ मनी वेयर कमिंग अप, हु वेयर वेरी मच इन्वॉल्व इन टू डीलिंग विथ मनी। सो नए लोग थे ना, नया तरीके का काम था ये, पहले नहीं था। पहले था कि इट वॉज दीवानी, फौजदारी एंड सूबेदारी, यही काम होता था। बट नाउ सादत खान वॉज वेरी स्मार्ट, ही अपॉइंटेड द पीपल हु विल बी कलेक्टिंग टैक्सेस एंड हु विल बी ब्रिंगिंग एंड गिविंग मोर एंड मोर टैक्सेस टू सादत खान। सो दैट इज वॉट ही वॉन्टेड। तो न्यू सोशल ग्रुप्स, न्यू ग्रुप्स वे आर कमिंग अप लाइक, कौन थे ये सोशल ग्रुप्स, लाइक मनी लेंडर्स एंड बैंकर्स, ठीक है, टू इन्फ्लुएंस द मैनेजमेंट ऑफ स्टेट रेवेन्यू सिस्टम, समथिंग विच हैड नॉट ऑकर्ड इन द पास्ट, ठीक है, एंड बैंकर्स टू इन्फ्लुएंस द मैनेजमेंट ऑफ स्टेट रेवेन्यू सिस्टम विच डिड नॉट अकर इन पास्ट। मतलब समझो कि पहले ये वाला सिस्टम जो है वो नहीं था, इट वॉज नॉट देयर। फॉर द फर्स्ट टाइम इट वॉज स्टार्टेड बाय सादत खान, ओके, कि पैसे कलेक्ट करो, इफ एनीबडी नीड्स मनी देयर आर मनी लेंडर्स, देयर वेयर लोकल बैंकर्स हु विल बी प्रोवाइडिंग मनी,
जिसको भी जब भी पैसे की रिक्वायरमेंट है, देयर वेर इजी मनी अवेलेबल इन द मार्केट, तो किसी को भी पैसे मिलने में प्रॉब्लम नहीं आएगी. Nobody will be facing problem in calculating or in taking the money in the way they want it. जिस तरह से भी उनको चाहिए उस तरह से वो पैसा अवेलेबल था. अब क्या हुआ, दिस इज हाउ कि क्या हुआ, इन अ वेरी शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम अवध रीजन बिकेम वेरी प्रॉस्परस. ये था, दिस वॉज द कंप्लीट स्टोरी ऑफ अवध. हमने कहां कहां के बारे में, व्हाट ऑल थिंग्स वी हैव डिस्कस्ड, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट हैदराबाद एंड वी हैव डिस्कस्ड अबाउट आसकजा एंड वी हैव डिस्कस्ड अबाउट अवध एंड वी हैव डिस्कस्ड अबाउट सादत खान. अब विच वॉज द नेक्स्ट, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट थ्री टेरिटरीज. सो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट थ्री टेरिटरीज. जब कह रहे हैं तो ये हो गया हैदराबाद हो गया, अवध हो गया. नाउ द टेरिटरी वी आर टॉकिंग अबाउट इज बंगाल. ये वो टेरिटरीज हैं, दीज आर दोज टेरिटरीज विच बिलोंग टू द मुगल्स वंस अपॉन अ टाइम. एक समय की बात है जब ये सारी टेरिटरीज जो है वो मुगल्स के अंडर में थे एंड बंगाल वॉज ऑल्सो ब्रेकिंग डाउन फ्रॉम मुगल कंट्रोल. मुगल से बिल्कुल ये भी अलग हट रहे थे. एंड हु वॉज द लीडर, हियर वी हैव नवाब मुर्शीद कुली खान. दीज वेयर All the people who were appointed by the Mughals की जाओ और देखो बंगाल में क्या हो रहा है. ऐसा बंगाल में गए कि वहीं बस गए and पूरी तरह से he became the in charge. मुगल से अपने आप को separate declare कर दिया and now you can understand how the Mughals were into problem and continuous increasing problem. Are you understanding? This is what I wanted to say. So he was appointed as Nayab, Nayab Subedar. ठीक है, Nayab, Nayab was an appointment. जैसे मनसबदार होते थे, सूबेदार होते थे, in the same way Nayab was there. Nayab का मतलब होता था deputy to the गवर्नर ऑफ द प्रोविंस. उस एरिया के जो गवर्नर हैं उनको ही वॉज द असिस्टेंट, सूबेदार जो है. तो ही नेवर ऑल्दो नेवर ही वॉज नेवर अ सूबेदार, लेकिन ही वेरी क्विकली टुक ऑल द पावर दैट वेंट विद दैट ऑफिस. नायब सूबेदार ये बने थे, मतलब सूबेदार के असिस्टेंट थे, लेकिन बहुत ही कम टाइम में ही हैड टेकन ओवर ऑल द पावर इन हिज हैंड्स. इतना इन्होंने अपने पावर हाथ में ले लिया कि सूबेदार का एक्चुअली इट वॉज वेरी नॉट वेरी क्लियर कि हु वॉज द सूबेदार. ही वॉज द सूबेदार और द सूबेदार हु वॉज अपॉइंटेड बाय द मुगल्स, ही वॉज द सूबेदार. नाम यहां पे क्लियर नहीं है. ओके, एंड ही टुक पावर in his hands in very short time, बहुत कम समय में all the power came into his hands. And जैसे rulers of Hyderabad were there, Awadh was there, he also commanded the revenue administration. सबसे पहले क्या होता था ना, the people used to control the money. मनी इज द बिगेस्ट पावर. पैसे का पावर अपने हाथ में आ गया तो बाकी की सारी चीजें तो अपने हाथ पे आ ही जाएंगी. ठीक है, पीपल थिंक इट इन दैट मैनर. सो ही कमांडेड द रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन.
revenue administration. Revenue charges he has taken in his hands. He did not believe that anybody should collect the money and come and give it to him. पता नहीं देंगे कि नहीं देंगे, ठीक से सारा हिसाब मिलेगा या नहीं मिलेगा. All these things were there. So Mughal influence, he wanted that Mughals should not interfere in Bengal. Complete power should be in their hands. So he transferred all the Mughal jagirdars to Odisha. जितने भी जागीरदार्स थे, ऑल दोस जागीर्स दैट वर देयर, सारे जागीरदार्स को कहा बंगाल में आपकी जरूरत नहीं, जस्ट गो टू उड़ीसा. ओके, बिकॉज जागीरदार्स वेर दोस पीपल हु वेर अपॉइंटेड बाय द मुगल्स, तो दे वेर द ट्रस्टेड जनरल्स ऑफ मुगल्स. मुगल्स तक कोई खबर पहुंचाए ऐसा इनको नहीं चाहिए था. सो ऑल जागीरदार्स वेर ट्रांसफर्ड to Odisha. Big people, money people, who were very, who were taking all the informations to the Mughals, unko hata diya. And he said, ki jagirdars, whatever assessment they have done of the revenue, jitna bhi tax collect kiya hai, usko phir se calculate karo. Have they given all the money or not? Are they loyal to us or not? So all these things were there. So revenue was collected in cash with great strictness from all zamindars. So revenue was collected in cash with great strictness. बहुत strict था सारा मामला. And now instead of जागीरदार्स he appointed जमींदार्स. जमींदार्स owners of जमीन, ठीक है, which whom we in English call as the landlords. The land, big land belongs to them. They are the जमींदार्स. So, पैसे सारे देने हैं. वेरी स्ट्रिक्टनेस. जमींदार, वन जमींदार गोज एंड टेल्स टू मुर्शिद कुली खान कि हम तो नहीं दे पाएंगे टैक्स. तो वो कहेंगे ठीक है फिर आप फांसी पे चढ़ जाइए. नोबडी वॉन्ट्स टू लूज द लाइफ. सबको अपनी जिंदगी प्यारी है. सो विल से अच्छा है सरकार दो दिन का समय और दे दीजिए, ला के देते हैं. अब Where will he go and get the money? He has to pay the taxes. Taxes to pay karna hai. Because Murshid Kuli Khan was very strict in collecting the money. So, these zamindars will go to the bankers and the money lenders. Now what happened? मनी लेंडर्स तो चाहते ही थे ना कि मोर एंड मोर पीपल शुड गेट ट्रैप्ड. ज्यादा से ज्यादा लोग आके पैसा लें. जितने लोग पैसा लेंगे उतना इनको इंटरेस्ट मिलेगा. पैसा कोई मुफ्त में तो दे नहीं रहे हैं. दे विल बी चार्जिंग वेरी हाई इंटरेस्ट. 100 रुपए का 200 रुपए मिलेगा. सो दे वर वेरी हैप्पी. दे ऑलवेज वॉन्टेड हाँ जितना पैसा चाहिए ले जाओ. सो वॉट हैपेंड, जमींदार्स हैड टू borrow money from bankers and money lenders. Got it? Money lenders say they were charging high, na? Money lenders ne kaha ki of course we'll give you the money but then interest rate is very high. जो जो पे नहीं कर पाते थे, दोज हु वेर अनेबल टू पे, दे हैव टू सेल देयर लैंड्स टू लार्जर जमींदार्स. ऑल टाइप्स ऑफ जमींदार्स वेर देयर ना. छोटे लैंडलॉर्ड्स भी थे, बड़े लैंडलॉर्ड्स. ये रेवेन्यू नहीं पे कर पा रहे हैं, टैक्स नहीं पे कर पा रहे हैं, देन दे हैव टू पे देयर मनी टू दी जमींदार्स. अब दे हैव टू सेल देयर लैंड टू दी जमींदार्स. अब सोचो सच अ टफ सिचुएशन.
18th सेंचुरी में बंगाल में इट वॉज देयर वॉज अ कंसिडरेबल चेंज अमंग्स द जमींदार्स. स्मॉल जमींदार्स लिटरली पेरिश, क्योंकि मुर्शिद कुली खान सेड कि आई नीड मनी, और अगर आप मनी नहीं दे पा रहे हैं तो जस्ट सेल योर लैंड. भाई जमींदार इज नोन फॉर द जमीन ही इज ओनिंग, उसके पास जो जमीन है उस जमीन के दम पे वो जाना जाता है. जब वो जमीन ही नहीं रह जाएगी तो फिर वो किस चीज के जमींदार रहेगा? ही वॉन्ट बी रिकॉग्नाइज एज अ जमींदार ना. सो फॉर्मेशन ऑफ रीजनल स्टेट्स, ठीक है, इन 18th, अभी तक हम पहले तो हमने पढ़ा हुआ है 18th सेंचुरी बंगाल लेड टू चेंज इन जमींदार्स. जमींदार्स और जमींदारी दोनों जो है बहुत लार्ज स्केल पे बदलता चला जा रहा था. स्टेट एंड बैंकर्स, ठीक है, मुर्शीद कुली खान जो है ही वॉज हैविंग वेरी नाइस रिलेशनशिप विद द बैंकर्स. द हैदराबाद एंड अवध, इट वॉज एविडेंट द स्टेट हैड वेरी नाइस रिलेशनशिप विद द बैंकर्स. ओके, इसके बाद बंगाल में आफ्टर मुर्शीद कुली खान केम अली वर्दी खान, गॉट इट? एंड इन्होंने क्या किया कि बैंकिंग हाउस ऑफ जगत सेठ बिकेम एक्सट्रीमली प्रॉस्परस, क्योंकि दे सेड कि आप परेशान मत हो, दे यूज टू कंबाइन विद द बैंकर्स. जितने लोग पैसा इकट्ठा कर रहे हैं दे विल कम एंड डिपॉजिटेड विद द बैंकर्स. Those who cannot pay the taxes, they will sell their land. Land sell करने के बाद money कहां से मिलेगा? From the bankers. So please try to understand. State had close relationship with bankers and Ali Wardi Khan ka naam isme aapko dena zaruri hai. During the time of Ali Wardi Khan, the bankers became extremely prosperous. During Ali Wardi Khan, the bankers like जगत सेठ नाम था मनी लेंडर, जो पैसे देते हैं और सूद पे पैसा चलाते हैं. जिनको भी पैसे चाहिए आ जाओ हमसे पैसे ले लो. ओके, तो जगत सेठ बिकेम एक्सट्रीमली प्रॉस्परस. बहुत कम टाइम में इन्होंने क्या किया, बहुत सारा पैसा कमा लिया. दे अर्न लॉट ऑफ मनी एंड बिकेम वेरी रिच. Who? I am talking of the bankers. Got it? This is how, agar, now if we take a bird's eye view, bahut dhyan se jab sari situation ko dekhenge, when we see all the situation with lot of concentration, we understand three features in all these states. Pehla, ki larger states were established by Mughal nobles. They were suspicious of some of the administrative systems that they inherited, in particular the Jagirdari system. ठीक है, I'll explain to you again. बहुत big states were established. Okay, Hyderabad है, Awadh है, Bengal है. These were the big states. मुगल नोबल्स हैव एस्टैब्लिश्ड, रिमेंबर ऑल दीज योर मुगल नोबल्स. मैं किसकी बात कर रही हूं? आई एम टॉकिंग ऑफ सादत खान, आई एम टॉकिंग ऑफ मुर्शीद कुली खान, आई एम टॉकिंग ऑफ आसफ जाह.
थे ये मुगल नोबल्स, लेकिन इनको सबके ऊपर शक रहता था। दे वर हाईली सस्पिशियस ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम दैट दे हैड इनहेरिटेड। मुगल्स ने द स्टेट दैट वाज हैंडेड ओवर टू देम बाय द मुगल्स, इन पर्टिकुलर जागीरदारी सिस्टम, दे नेवर ट्रस्टेड द जागीरदार्स। अच्छा, यू हैव ब्रॉट 5,000 रुपीज, हाउ कम? हमको तो पता चला है 7,000 रुपीज कलेक्ट किया था, 2,000 रुपए का हिसाब दो। सस्पिशियस, शक होता रहता था। वॉट एवर रेवेन्यू वॉज कलेक्टेड ना, दे डिड नॉट नेवर बिलीव्ड ऑन द पर्सन हु वॉज डिपॉजिटिंग द रेवेन्यू। जो आदमी ला के इनको सारा पैसा हैंड ओवर कर रहा है, उस पर्सन के ऊपर इनको थोड़ा भी बिलीव नहीं होता था। गॉट इट? दिस वॉज द बिग प्रॉब्लम। एंड ऑल दीज पीपल, बैंकर्स के ऊपर इनको ज्यादा बिलीव था, जागीरदार्स के ऊपर एंड जमींदार्स के ऊपर बहुत कम बिलीव था। बंगाल में मुर्शीद कुली खान वॉज देयर, बट प्लीज अंडरस्टैंड दैट मुगल नोबल्स, ये सब नोबल्स ही तो थे। द पीपल हु वेर अपॉइंटेड बाय द मुगल्स की लुक आफ्टर हैदराबाद, लुक आफ्टर लखनऊ, अवध रीजन, लुक आफ्टर दिस, ये इनको अपॉइंट किया गया था। लेकिन जस्ट सी हाउ दे बिकेम पावरफुल, इजंट इट? ओके, सो मुगल नोबल्स वेयर हाईली सस्पिशियस। सस्पिशियस मीन्स शक करना। सस्पिशियस ऑफ सम ऑफ दी एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम दैट दे हैड इनहेरिटेड। विथ पर्टिकुलरली जागीरदारी सिस्टम। एक्चुअली डिड नॉट हैड अ लिटिल बिट ऑफ बिलीफ ऑल्सो ऑन द जागीरदार्स, हमेशा इनके ऊपर सस्पिशन रखते थे। तो दिस वेयर सम ऑफ द मेजर लैप्सिस दैट हैड हैपेंड। ये कुछ प्रॉब्लम्स हुई थी विच लेड टू द डाउनफॉल ऑफ द मुगल एम्पायर। यही हमको कंटिन्यू करना है, दैट मुगल नोबल्स किस तरह से उन्होंने अपने आप को स्टैब्लिश किया, ऐसा इन्होंने क्या किया दैट दे बिकेम पावरफुल एंड अदर्स कुड नॉट। गॉट इट? So we'll discuss it in the next class. Two, three informations I wanted to show you from the book. Come, let's see. So, dear students, just now that we were talking about, we have talked about Awadh, okay? And we have talked about Hyderabad. Today we have started about Bengal, where we have talked about Murshid Kuli Khan. Now, some pictures that are here and some extra informations that were here, I just wanted to show you that. एक तो ये आप देख लो, फारूक सिया रिसीविंग अ नोबल इन द कोर्ट। अनदर आई हैड ऑलरेडी शोन यू बुरहान उल मुल्क सादत खान। यू ऑल हैव सीन सादत खान एंड हिज रूल वी हैव डिस्कस्ड अबाउट। नाउ दिस इज अ वेरी ब्यूटिफुल पिक्चर चिल्ड्रेन, आई वॉन्टेड टू शो यू दिस पिक्चर। जस्ट लुक एट द डिटेल्स दैट इज मैंशनड हियर। अली वर्दी खान होल्डिंग कोर्ट। अली वर्दी खान द रूलर ऑफ बंगाल आफ्टर मुर्शीद कुली खान, ही वॉज होल्डिंग हिज कोर्ट, ही वॉज होल्डिंग हिज एम्पायर। एंड इन दिस यू कैन सी हाउ नाइसली एंड इन अ वेरी डिसिप्लिंड मैनर पीपल आर सिटिंग।
This is one of the major things that the these nobles used to follow. And एक चीज यहाँ पे देख लो that the Rajput rulers accepted the suzerainty of the Mughals. Now suzerainty means power. How did they accept the power of the Mughals? But Mewar was the only Rajput state जिन्होंने कि last तक Mughal rule को नहीं माना. क्यों नहीं माना और कैसे नहीं माना? This is what we will be doing in the next class. Till then, children, thank you so much and all the best to you.